कल्लू देखना पानी कैसे नहीं आ रहा। सब कुछ ठीक ठाक है, फिर भी आ तो रहा है भाई, देखो अब मिला सुकून। जाओ यहाँ से, बहुत मजा आ रहा है रील देखने में। अरे कल्लू तू कब आया यहाँ? किधर किधर जा रहा है भाई, यहीं रुक। क्या बक रहा है? अरे कैसे गिरा भाई तू? साले जानबूझकर मारता है और बोलता कैसे गिरा। हट यहाँ से, जल्दी लेके चलो, आज जोड़ के रहना है पानी। अबे खींच, क्या कर रहा? अटक गया भाई तो खींचना बे। मूर्ख कहीं का, दिमाग नहीं है। चलो